हाय फ्रेंड्स, वेलकम करता हूँ मेरे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज का जो मेरा वीडियो का जो टॉपिक है वो 1 फूड को लेके। तो 1 फूड कैसे बनाएगा वो इसका एक आसान तरीका मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ। तो इसके लिए मैं एक टोस्ट बिस्किट लिया, एक बॉयल्ड एग लिया, इसको मैं अच्छे तरीके से उबाला, एक हार्ड बॉयल्ड एग और एक फोर्क लिया। ये तीनों आइटम इसके लिए चाहिए। और ये जो 1 फूड है ये बहुत ही अच्छा है। बजीज, कॉकटेल, लव, फिंच कोई भी बर्ड के लिए बहुत ही अच्छा है ये। अच्छा है, तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको मैं इसको छिलका में नहीं निकालेगा, छिलका के साथ ही इसको मैं स्मैश करेगा। तो आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं स्मैश कर छिलके के साथ ही आप देख सकते हैं। तो इसको मैं अच्छे से इसका स्किन को मैं तोड़ डाला। इसके बाद इसको ऐसे पूरा तोड़ देना है। देखिए, पूरा ऐसे स्मैश करना है। अच्छे से मैश करना चाहिए इसको। इसके बाद इस टोस्ट को इसके साथ मिक्स करना है, क्योंकि इसका जो पानी है वो ये एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इसको मैं ऐसे तोड़ देता हूँ टोस्ट को। एक अंडे के लिए एक टोस्ट काफ़ी है, क्योंकि मेरे को इसको अंडा ही खिलाना है बर्ड्स को, टोस्ट नहीं। टोस्ट खाली इसका जो पानी है उसको सोक करने के लिए मैं डाल रहा है। इसको अच्छे से मिक्स करना है। अंडे का छिलका मैं इसलिए एक साथ दिया क्योंकि इसका छिलके में बहुत सारा कैल्शियम है, जो बर्ड्स के लिए बहुत ही अच्छा है। इसको पूरा दे दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं मेरा 1 फूड रेडी हो गया ऑलरेडी। तो अभी मैं मेरा बर्ड्स को देखता हूँ वो लोग खा रहा है कि नहीं खा रहा है।
चलिए इसको मैं बार्स को देता हूँ। कितना खूबसूरत लग रहा है। तो फिर देख सकते हैं आप, मेरे जितना भी बार्स है पूरा आ गया है मेरे 1 फुट की तरफ, और पूरा खाना भी स्टार्ट कर दिया है। क्योंकि ये लोग खाने के लिए स्टार्ट कर दिया, बहुत ही शौक से खा रहा है। 1 फुट ये लोगों का बहुत पसंदीदा खाना है, और हफ्ते में कम से कम एक बार तो इन लोगों को देना ही चाहिए 1 फुट। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल को।